हेलो फ्रेंड्स, स्मिता किचन में आपका स्वागत है। आज मेरे घर में कुछ उबले हुए आलू रखे हुए थे शाम के। तो सबने बोला कुछ अच्छा सा नाश्ता बनाओ, तो मैंने सोचा लाइए कुछ अलग और टेस्टी बनाते हैं। तो ये देखिए, मैंने आलू को छील लिया है, उसके छिलके निकाले हैं, आलू को कद्दूकस किया है। आलू रात के थे इसलिए आलू टाइट हो गए थे, इसलिए मैंने इसको कद्दूकस किया। आप चाहे तो मैसर से मैश भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने आलू कद्दूकस किया है। मैंने साइड में मैदा है, थोड़ा सा मैदा, लगभग 1 कटोरी के लगभग मैंने मैदा लिया है, क्योंकि हमारे घर में 2 ही 3 लोग हैं, तो मैंने ज़्यादा बनाया नहीं है। मैंने उसमें थोड़ा सा नमक और रिफाइंड ऑयल डाला है, जो मेरा स्किप हो गया है वीडियो। साथ में मैंने पानी डाल के आटा लगा लिया है। ये देखिए, पानी डाल के मैंने आटा लगाया है। आटे को अच्छे से थोड़ा नरम ही लगाना है। साथ में मैंने साबुत धनिया, राई है, जीरा है, अजवाइन, सौंफ और हरी मिर्च डाल के उसको तड़का लगाया है। साथ में उसके मैंने हल्दी पाउडर लिया है, लाल मिर्च पाउडर लिया है और हरे मटर लिया है। हरी मटर मेरी फ्रोज़न मटर है। आप अगर छिलके वाली मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको थोड़ा सा पका लेंगे। साथ में मैंने फ्रोज़न मटर है, तो मैंने साथ में ही आलू डाल दिया है और उसको फ्राई कर लिया है। अच्छे से मैश करने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक लगाया है और थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाला है। ये देखिए, मेरा आलू की स्टफिंग रेडी है और साथ में मैंने जो आटा लगाया हुआ था, वो आटे का मैं रोटियां बनाऊंगी। ये देखिए, रोटियां मुझे रोटी जैसा ही बनाना है, बट साइज़ थोड़ा सा बड़ा बनाना है और उसकी एकदम पतली है। थिकनेस उसका मोटा नहीं होना चाहिए, एकदम पतला होना चाहिए। जहाँ पर मैंने बेल रही हूँ, वो जो चट है देखिए, उस पर नीचे आराम से शेप नज़र आ रहा है। मतलब ये पारदर्शी होना चाहिए, इतना पतला मुझे बनाना है। ये देखिए, मैंने इसकी 6 रोटियां बना ली हैं। मुझे लगभग 6 रोटियों की ही ज़रूरत है, तो मैंने इसकी एक ही साइज़ की 6 रोटियां बनाई हैं। और साइड में मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और उसमें मैंने तिल का तेल मेरे पास था, तो मैंने तिल के तेल का यूज़ किया है। मैंने तिल का तेल देखिए, उसकी एक स्लरी तैयार कर ली है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, बटर डाल सकते हैं, घी डाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने एक स्लरी तैयार किया। स्लरी को हाथों से या चम्मच से आप लगा सकते हैं। मैंने इसको हाथों से ही लगाया है, क्योंकि हाथों से स्लरी को लगाने में बहुत आराम से लग जाता है, सारी लेयर्स के लिए अच्छा रहता है। ये देखिए, चिपकेगा नहीं। मैंने अच्छे से हाथों से फैला के चारों तरफ इसके स्लरी लगाया है। स्लरी लगाने के बाद मैं थोड़ा सा ऊपर से मैदा का जो है उसको डालूंगी। ये देखिए, थोड़ा सा मैदा डालने के बाद मैंने दूसरी रोटी को मैंने उसके ऊपर लगाया। इसी तरह मुझे फिर से स्लरी लगाना है, फिर से मैदा ऊपर से छिड़क के रोटियां लगानी है। इस तरह करके मुझे 6 रोटियों की लेयर्स एक के ऊपर लगा देनी है। ये देखिए, मैंने 6 लेयर्स मेरी रेडी हो गई हैं। तो मैंने चाकू की मदद से साइड साइड इसको कट कर दिया है और इसकी चौकोर शेप दिया है। ये देखिए, इसको चौकोर शेप देने के बाद इसको 4 पार्टीशन में मैंने कट कर लिया है। ये देखिए, चारों पार्ट कट करने के बाद इस पार्ट में हल्का सा मैदा लगा के इसको चौकोर शेप में थोड़ा सा पतला कर लेंगे। पतला करने से क्या है, इसकी साइज़ भी थोड़ा बड़ी हो जाएगी और ये थोड़ा पतला हो जाएगा, इसकी थिकनेस कम हो जाएगी। ये देखिए, मैंने इसकी साइज़ को नाप लिया। मुझे जितना बड़ा पेटीज चाहिए मैं उस हिसाब से इसकी बेलन से इसको बेल ले रही हूँ। ये देखिए, मैंने जो मिक्सर तैयार किया था वो मिक्सर मैंने लगा दिया है। मैंने 4 बताया था, 4 पेटीज़ के लिए बनाया है, तो मैंने चारों में एक साथ मिक्सर लगा दिया है। साथ में मैंने इसमें थोड़ा सा पनीर लगाया है और पनीर लगाने के बाद मैं इसके साइड में हल्का सा पानी लगा के इसको ये देखिए दबा के इसको फिक्स कर दूंगी। पानी लगाना ज़रूरी है, क्योंकि पानी लगाने से ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा। ये देखिए, मेरे चारों रेडी हो गए। मैंने साइड में कढ़ाई में तेल रखा है, लेकिन मीडियम लो फ्लेम रखा है। एकदम लो फ्लेम पे ही तेल को गर्म होने देना है और इसको फ्राई करना है। ये देखिए, तेल एकदम लो फ्लेम पे जब फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से अंदर तक पक जाएगा। इसको देख के ही देखिए, आपको समझ में आ रहा है कि इसकी कितनी अच्छी लेयर्स बनी है, एक एक लेयर्स खुल के आई है। देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा, ये देखिए एकदम अच्छे से लेयर्स निकल के आई हैं। इसको लो फ्लेम पे ही फ्राई करिएगा, आँच जरा सा भी तेज़ नहीं रखिएगा। तो ये मेरा पेटीज़ रेडी है। अगर आपको देखने में, मैंने इसको केचप के साथ सर्व किया है, आपको देखने में अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए।